साहबा ये वो पहला बैच है सच्चे मुरीदों का सच्चे सुच्चे मुरीदों का पहला बैच जिनकी डायरेक्ट उनके मुर्शद मोहम्मद वसल्लम ने फरमाई तो वो हजूर के सामने कैसे बैठते थे ऐसे नमाज में बैठा जाता है खड़े कैसे होते थे जैसे नमाज में खड़े होते हैं, कोई फर्क नहीं होता था जैसे नमाज में अल्लाह के सामने खड़े होते हैं, वैसे ही अपने मुर्शिद के सामने खड़े होते हैं। जैसे अल्लाह के सामने अपना तकिया में बैठते थे वैसे रसूल ए पाक के सामने जुजातो पर बैठते थे। यही तरीके आज तक चले आ रहे हैं 14 1450 साल की तारीख ये सारे अदब आ कहां से चले तो so, हम, हम जो कदम करते हैं अल्लाह वालों दस्त करते हैं, ये सुनते थे चुनना जो है ये बरेर पाको हिंद के लोगों को अजीब सा लगता है क्योंकि ये इनके कल्चर नहीं है सदियों जिंदगी गुजारी सिखों में, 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 में तो इनको तो क्या पता कि अरब का कल्चर क्या है या, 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 अरब के अंदर आप जाए आप देखते हैं मुल्कों के बादशाह अरब तो एक दूसरे का मुंह चूमते हैं आज चूमते हैं कंधे चूमते हैं ये है उधर अरब शरीफ की आज भी ऐसे शुरू से चली आ रही यहाँ है जो सकाफत है कल्चर यहाँ इसलिए हमें मायूस लगता है तो यहाँ जो कुछ और ये क्राम के साथ महकाय के साथ अपने अकाबरीन का अदब एहतराम इज्जत जो हम करते हैं क्योंकि ये इस्लाम उधर से आए जितने अकाबरीन आए जितने आईना इक्राम आए ये सारे अरब से आए वो साथ ही उधर के तौर तरीके भी लेकर आए उन्होंने यहाँ आकर सिखाए तो इस बात को जहन में रख लें कि कुल्लो तरीकों अदबों व कुल्लो शरीयतों अदबों पूरी शरीयत अदब का नाम है और पूरी तरीकत अदब का नाम है सारा कुरान अलहम से लेकर वन नास तक वो अदब की तलकीन करता है कुरान अदब सिखा रहा है खड़े कैसे होना है नमाज में बैठना कैसे है दुआ कैसे मांगनी है खाना कैसे है पीना कैसे है गुफ्तगू कैसे करनी है एक दूसरे के साथ ये अखलाकियात ये तौर तो तरीके डिसिप्लिन जिसको हम कहते हैं शरीयत मोहम्मदी ये डिसिप्लिन जो है ये हमें दीन सिखाता है जो पूरा कंप्लीट सिलेबस ऑफ लाइफ यानी पूरा दस्तूर है या ये दीन फितरत हमें सब कुछ सिखा दिया किसी से कुछ सीखने की जरूरत नहीं है तिजारत कैसे करनी ने कैसे करनी अच्छा बाप कैसे बनना अच्छा कामत कैसे बनना है अच्छा मोहल्लेदार कैसे बनना है अच्छा बिजनेसमैन कैसे बनना है सारा कुछ बता दिया रिश्तेदारों के साथ सुनो कैसे करते और ये सिर्फ बताए नहीं हुजूर ने करके दिखाए प्रैक्टिकल नारा दुश्मन भी उंगली कर नहीं सकता तेरे किरदार पर दुश्मन भी उम्मीद कर नहीं सकता तेरी गुftar को कुरान ही कुरान है सर सबहल्ला सहाबा ने पूछा सैयद आयशा सल्ली का अल्लाह तआला नाज से कि हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के اخलाकियां के बारे में बताएं तो हजरत आयशा ने फरमाया क्या आप लोगों ने कुरान नहीं पढ़ा ये जी पढ़ा है फरमाया हुजूर की जिंदगी चलता फिरता कुरान को शक्ल में देखना है तो हजूर पाक को देखते और हजूर को हुझूर पार की जिंदगी को अगर किताबी शक्ल में देखना है तो कुरान मजीद में। ये कोई मुरीद नहीं कह रहा है कोई शगिर नहीं कह रहा है बीवी कह रही है कि मेरा फाम चलता फिरता कुरान मजीद है और ये सबसे मुश्किल काम है फरमाया तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है। से है क्या फरमाया तुम में सबसे अच्छा कौन है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है और मैं तुम सबसे अच्छा हूँ कि मैं अपने घर वालों के साथ अच्छा हूँ अपने घर वालों के साथ मैं सबसे अच्छा हूँ तो आप देख लें ये एग्जांपल कि घर वाले क्या कह रहे हैं हजूर की जिंदगी शराब का कुरान तो हमें चाहिए अपनी जिंदगियों के अंदर नबी पे चले अपनी मिलत पर प्रयास अवामरब से ना कर हमारा कल्चर है तहजीब हाँ है, है तौर तो, तरीके तमदन सब कुछ हमारे पास मौजूद है चौदह सौ साल की तारीख है हमें किसी से सीखने की क्या जरूरत हम नकलें उतारते हैं अंग्रेजों बच्चों को बनाना चाहते हैं अंग्रेज बोलना चाहते हैं इंग्लिश अल्लाह रसूल की जुबान है अरबी वो हमें पसंद नहीं है अपनी कौमी पसंद नहीं है इंग्लिश की नकलें उतारते हैं वो अंग्रेज हमारी नकलें उतारते हैं वो बोलते हैं अरबी, वो उर्दू बोलते शलवार पहनते हम हर चीज में उनकी नकल करते हैं इसको कहते हैं गुलामाना जहनीत तो ये पैगाम आज की इस महफिल में अपने जो आईन नौ से धरना पर से कोहन पे अड़ना मंजिल यही कठिन है कौमों की जिंदगी में अपने तौर तो तरीकों को ना छोड़ अरब लोग दुनिया में जाते हैं अपना लिबास अपनी जुबान बोलते हैं चाहे वो यूएनओ में हो अकवा मुतहदा में हो वो किसी और जबान में बात नहीं करती वो अपने अरबी जुबे पहन कर ही बात करती है अपने अपने कल्चर से मोहब्बत तो हमें इस चीज का अंदाजा नहीं है कि हमें अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी फरमाई हमारे पास पासियात का खजाना तालीम का खजाना कौन सी चीजें जो हमारे पास नहीं है इलाज मुआवजा के लिए पूरी मेडिकल साइंस के लिए पाकिस्तान लेकर है जिसे कहते हैं तिब्बे नबी तो हम, हम एलोपैथिक से डॉक्टरों से डिपार्टमेंटों से रिपोर्टों से टेस्टों से तंग आ चुके हैं वजह यह है कि हमने हजूर के तरीकों को छोड़ा तो फंस गए बीमारियों मुझे भी हार्ट अटैक हो गई मुझे शुगर मुझे टीबी हो गई मुझे हेपेटाइटिस हो गई ब्रेन हेमरेज ये हो गया वो हो गया तुम्हें ये सारा कुछ होना ही था जब तुम्हें हजूर के मोहरिमात से मोहब्बत नहीं हजूर के तरीकों से मोहब्बत नहीं फरमाया कलौंजी खाया करो हदीस पाक है कलौंजी खाया करो इसके अंदर हर मर्ज के लिए शिफा है सवाए मौत के तो अगर मौत नहीं आई तो अपने आका के फरमान पे अमल करके देखते कहते हैं ना मोहब्बत हो गई रसूल अल्लाह से बहुत ज्यादा और तो युद्ध की ताली पर उनके हुक्मों पर अमल करने का नाम मोहब्बत है नारे मारने का नाम मोहब्बत नहीं, नहीं, नहीं। खाया तो का है फरमाया शहद की मक्खी पर इसमें कुरान कह रहा है हमने शहद की मक्खी पर वही नाज़िल फरमाई ठीक है तो हम तो मक्खी जैसे भी नहीं बने ये हमारे ऊपर भी अल्लाह कोई नाज़िल फरमा दे, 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 दे। लमाय फीति औरो फिक्र के लिए कुरान में 700 दरगाहों में है गौर फिक्र किया किया मैंने तुम्हें अकल दी शूर दिया अतराक दिया प्रेम दिया तो ये सारा कुछ आपके पास मौजूद है पुराने जमानों में हर घर का जो किचन होता था बवर्ची खाना जो होता था ये पूरा गवाह खाना होता होता, दे दे होता नमक वाह हल्दी वाह जीरा वाह काली मिर्च वाह सोंठ वाह हल्दी वाह रेचना वाह हर चीज वहां थी अब सब कुछ मौजूद मौजूद है, किचन है, है, तो है, नहीं नहीं, नहीं, नहीं है, पड़े गई हजारों लाखों रुपया बर्बाद नहीं आया है पहुंच तो जाओ उसके पास, उसके बिजनेस में रिश्तेदार बनने के लिए वो कहते है, क्राँग, ये क्राँग, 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 और हम पागलों की तरह लगे होते हैं उसके हुक्मल कर उसके फरमान पर अमल करते हैं जो वो फरमा दे वो जो हस्ती अंदर बैठी बैठी है जो पैसे ले लेकर आपको अपनी मर्जी से मिलता है तो मिनट के लिए वो जो हुक्म जारी करते हैं फौरन उसकी तामील के लिए कोशिश करते हैं और जो दो जहान के ताजदार अल्लाह के हबीब फरमा रहे हैं किसके हबीब है? जिसने सारी कायनात को बनाया जिसने हजारों लाखों को अकल

अगर तुम में हो तो जाने अगर ये नहीं तो बाबा वो सब कहानियां हैं किससे कहानियां है। तो अब अप, पलटे अपनी असल की तरफ महंगाई का रोना रो रही है सादा से जिंदगी पाक ने गुजार कर दिखाई तो हम महंगाई के रूम सस्ते इलाज आपके पास मौजूद है बदतीन बस जैतून अल्लाह ने कसम फरमाई कसम खाई है मुझे अंजीर की और जैतून की कसम ये मामूली चीज होगी अल्लाह रब्बे जुल जलाल जिसकी कसम खाए हम कसम किसी खाते अल्लाह की रसूल की क्योंकि हमारे नजदीक ये अहम चीजें हैं कुरान की कसम खा लेते हैं तो अल्लाह किसकी कसम खा रहा है जैतून की अंजीर की इसके अंदर बेशुमार फायदे हैं हदीस पाक में आता है कि ये जैतून का तेल खाया इसको अपने जिस पर लगाया गया शिफा रखी करके तो देखिए ये वो जुबान है जिसने कभी सच के अलावा कुछ नहीं कहा ये वो जुबान है जिसको दुश्मन भी जो है साजत और अमीन कहते थे मानने वाले कलमा को मुसलमान नहीं जो आपकी जान के दुश्मन थे वो भी इस बात को मानते थे कि आप सच्चे इंसान हैं एलाने नबी वक्त तो किया था 40 साल के पहले 40 साल नबी पाक क्या करते रहे, रहे? नमाजे आई थी पचास साल के बाद पहली जिंदगी हजूर की करेक्टर है किरदार है कि आपके सारे इस बात के मोल रखते कि आपका बचपन आपका आप आप लड़कपन आपकी जवानी बेताब शरीफाना जिंदगी एक अच्छे शहज़ी

उनकी तालीम उनके तल्फुजात उसको भी हाई लाइट करने की जरूरत है तो ने अपनी जिंदगी जो है वो प्रैक्टिकल करके दिखाया एक अच्छे शौहर बनकर दिखाए एक अच्छे दामाद बनकर दिखाए एक अच्छे सुसन एक अच्छे जर्नैल एक अच्छे ताजर भी, एक अच्छे हुक्मरान आपके फैसले जो, वो तो तो जो है वो गैर मुस्लिम भी उसकी तारीफ करते हैं। तो अपनी जिंदगी में प्रैक्टिकली सीरत और किरदार को लाए हजूर की जो तालीम हैं वो सिर्फ नमाजें पढ़ना नहीं है। हमने सारे दिन को नमाजों के अंदर डाल दिया नमाज और ये दो काम हमने समझा कि शायद रसूलबाद ये दो काम दुनिया में कराने आए थे तिरसठ साल गुजार कर गए इतनी मोटी दो किलो की किताब देकर गए पुराने पाक उसके अंदर ये दो तो हैं बस नमाज और नहीं। पूरा निजाम है सोना कैसे है खाना कैसे है पीना कैसे है गुस्तगू कैसे करती है में कैसे बैठते है चलना कैसे है आंखों की हिफाजत कैसे करती है दांतों की हिफाजत कैसे करती है पैसा कमाना कैसे है कमा तो लिया है तो फिर उसको लगाना कैसे है सारा कुछ बताया तो हम तो चंद बातों को सिर्फ अगर पकड़ ले ये काफी नहीं है निशाने लाइए तुम तो पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हुए, जाओ अधूरा को पसंद नहीं तरक्की छोड़ दो या करंग हो जाए सरासर मोम हो या संग हो या इधर का हो या उधर का हो आधा तीसरा आधा बटेर ये रवैया का तो पसंद नहीं जिंदगी बाकी कितनी रह गई है चार रोजा जिंदगी है रोज तो हम देखते हैं जनादे पढ़ते हैं उन साथे चलीस में होती है सबक क्या लेते हैं वो जो सबक हम लेते हैं उसको अपने लाइफ में नहीं हम अप्लाई करते क्यों

दो हाथ दो पाओ दो कान, दो एक तो क्या बजा? बजा, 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 बजा। उनके नाम भी उनके भी उनके मज़ारात भी भी काम क्या है उन्होंने अल्लाह रसूल होकर जिंदगी गुजारी अपने सोच को एक साइड नफ्स और शैतान के साथ मुकाबला करके दिखाया इसको कहते हैं जहाँ रसूल ने फरमाया अपने नफ्स के साथ लड़ना ये जो अंदर की जो है हर वक्त अपने चलाता है अमित शर्वेल बसवास खन्नास ये ऐसा खन्नास है इसकी पूरी कोशिश होती है कि मैंने इसको कामयाब नहीं हुआ मैंने इसको नफ्स की दुनिया में फंसाई रखा इसको मैंने अल्लाह के रास्ते पर नहीं चलने देना और इसके साथ लड़ना ये क्या है जहाजे バイバイバイ。バ